हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आपका हमारे चैनल अतुल फार्मा लेक्चर में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि सर्दी जुखाम खांसी बुखार होने पर कौन कौन सी दवाई दी जाती है, क्योंकि इस समय वायरल सिम्टम्स आ रहा है मौसम बदलने के कारण से। तो इसी की हम पूरा ट्रीटमेंट देखने वाले हैं। तो अब देखते हैं कि वायरल सिम्टम्स होने पर कौन कौन से लक्षण दिखाई देता है। तो आपको बुखार होगा, खांसी आएगा, गले में सूजन होगा, जुखाम होगा और पूरे शरीर में दर्द होगा। ये सभी चीज़ें एक साथ ही आपको देखने का मिलेगा, क्योंकि इस समय मौसम बहुत तेज़ी से बदल रहा है और वायरल सिम्टम दिखाई दे रहे हैं सभी व्यक्तियों में। तो ये सभी सिम्टम्स एक साथ देखने को आपको मिलेगा। अब देखते हैं कि अगर ये सभी सिम्टम्स आ रहे हैं तो कौन कौन सा मेडिकेशंस चलेगा। तो जो पहला मेडिकेशन है वह है चेस्टान कोल्ड टैबलेट। अगर इसके हम कंटेंट की बात करें कि इसमें कौन कौन से ऐसे सॉल्ट मिलाया गया है, तो इसमें 3 फार्मूला दिया गया है। पहला है सिट्रीजिन, दूसरा है फेनिलिप्रिन, तीसरा है पैरासीटामोल। ये तीनों कॉम्बिनेशन इस टैबलेट में दिया गया है। इसका अगर हम यूज़ देखें कि चेस्टान कोल्ड टैबलेट कहाँ पर यूज़ किया जाता है, तो सर्दी होने पर, खांसी आने पर, बुखार होने पर, जुखाम होने पर, इन सभी कंडीशन में चेस्टान कोल्ड टैबलेट देते हैं। इसका डोज देखें तो इसको दिन में एक बार एक टैबलेट यूज करना है खाना खाने के बाद। अब नेक्स्ट टैबलेट है मॉन्टेयर एलसी। मॉन्टेयर एलसी में 2 प्रकार का सॉल्ट दिया गया है। पहला सॉल्ट है मंटेलुकास्ट सोडियम और दूसरा सॉल्ट है लियोसिट्रेजिन हाइड्रोक्लोराइड। ये दोनों सॉल्ट मॉन्टेयर एलसी में दिया गया है। मॉन्टेयर एलसी की यूज देखें तो इसका यूज सर्दी होने पर, खांसी होने पर और जुखाम होने पर, इन तीनों कंडीशंस में मॉन्टेयर एलसी यूज करते हैं। यह एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन है। इसकी डोज की बात करें तो इसको दिन में एक बार एक टैबलेट खाना खाने के बाद लेना है। अब नेक्स्ट टैबलेट की बात करें तो नेक्स्ट टैबलेट एक एंटीबायोटिक टैबलेट है जिसका नाम है एजिथ्राल 500 mg। एजिथ्राल में एजिथ्रोमाइसिन का सॉल्ट दिया गया है और यह एंटीबायोटिक टैबलेट है जो कि कॉमन कोल्ड और वायरल फीवर में एज एंटीबायोटिक टैबलेट यूज किया जाता है। कॉमन कोल्ड में यह बैक्टीरिया को किल करता है, जिसके कारण से कॉमन कोल्ड ठीक होता है। तो इसका यूज भी खांसी जुखाम बुखार में किया जाता है। इसका डोज देखें तो इसको दिन में एक बार एक टैबलेट खाना खाने के बाद यूज करना है। अब नेक्स्ट टैबलेट है आइबुजेसिक ASP। आइबुजेसिक ASP एक NSAID मेडिसिन है जो कि पेन किलर के रूप में इस्तेमाल की जाती है। तो इसमें एसिक्लोफेनेक और पैरासीटामोल और सर रेसियोपेप्टिडेज का सॉल्ट दिया गया है। ये तीनों सॉल्ट आइबुजेसिक ASP टैबलेट में दिया गया है। इसकी यूज देखें तो इसका यूज बुखार होने पर और शरीर में दर्द और सूजन होने पर ये टैबलेट इस्तेमाल की जाती है। आइबुजेसिक ASP की डोज देखें तो इसको सुबह एक टैबलेट, शाम एक टैबलेट खाना खाने के बाद यूज करना है। अब नेक्स्ट टैबलेट है सीनारेस्ट टैबलेट। इसमें 3 प्रकार का कंटेंट दिया गया है। तो जो पहला सॉल्ट है वह है फेनिलिप्रिन, दूसरा है पैरासीटामोल, तीसरा है क्लोरफेनामिन मिलेट जिसको CPM भी कहते हैं। सीनारेस्ट टैबलेट का यूज सर्दी होने पर, खांसी होने पर, जुखाम होने पर, बुखार होने पर, इन सभी कंडीशंस में सीनारेस्ट टैबलेट यूज करते हैं। इसका डोज है एक टैबलेट दिन में एक बार सीनारेस्ट को लेना है खाना खाने के बाद। अब नेक्स्ट टैबलेट है CTZ टैबलेट। CTZ में सिट्रीजिन का कंपोजिशन दिया गया है जिसका यूज सर्दी जुखाम होने पर किया जाता है। CTZ की डोज देखें तो इसको एक टैबलेट सुबह एक टैबलेट शाम CTZ को खाना खाने के बाद यूज करना है।
अब नेक्स्ट मेडिसिन देखें तो नेक्स्ट मेडिसिन है रेबिकाइंड DSR। यह एक PPI मेडिसिन है जो कि एसिडिटी और पेप्टिक अल्सर को ठीक करने के लिए यूज की जाती है। तो यहाँ पर इसका यूज इसलिए किया गया है ताकि जो इन सभी दवाओं को ले रहे हैं इनसे कोई एसिडिटी ना हो और गैस्ट्रिक इरिटेशन ना हो, तो उसके लिए रेबिकाइंड DSR टैबलेट यूज करना है। इसमें 2 सॉल्ट दिया गया है। पहला सॉल्ट है रेबिप्राजोल, दूसरा है डोमपेरिडोन। इसका यूज एसिडिटी और पेप्टिक अल्सर के लिए करते हैं। इसका डोज है 1 टैबलेट सुबह 1 टैबलेट शाम। तो अब हम इसका प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन देखते हैं कि कौन सा दवा देना है। तो पहला दवा है चेस्टान कोल्ड और सीनारेस्ट। इन दोनों दवाओं में से एक ही दवा को देना है। फिर नेक्स्ट है मॉन्टेयर LC या सिट्रिजिन। इन दोनों दवाओं में से एक ही दवा को आपको लेना है। फिर है एजिथ्राल 500। नेक्स्ट है आइबुजेसिक ASP टैबलेट। फिर नेक्स्ट है रेबिकाइंड DSR कैप्सूल। तो इन सभी दवाओं को देकर वायरल सिम्टम जैसे कि बुखार, जुखाम, गले में सूजन, खांसी, पूरे शरीर में दर्द को ठीक किया जा सकता है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी तो हमारे चैनल अतुल फार्मा लेक्चर को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।